तुम लोगों ने कहीं ना कहीं तो सुना होगा कि एनिमल्स को ह्यूमन से पहले नेचुरल डिजास्टर्स का पता चल जाता है और ये एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करने लगते हैं। कभी पहाड़ पे चढ़ जाते हैं, कभी कहीं और भाग जाते हैं। रिसर्च कहती है कि एनिमल्स के सेंसेस हमसे ज्यादा शार्प होते हैं। जैसे अर्थक्वेक्स के टाइम वो वाइब्रेशंस को हमसे पहले फील कर सकते हैं। यहाँ तक कि ये जो हाथी होते हैं, इन्हें तो अपने पैरों से ही वाइब्रेशंस का पता चल जाता है। सही बात है। और ये जो बर्ड्स होते हैं, ये लोग वेदर में प्रेशर चेंजेस को सेंस कर सकते हैं। तो जब कभी भी तुम्हें कोई एनिमल अजीब बिहेवियर करता हुआ दिखे तो समझ जाओ कुछ बड़ी आफत आने वाली है।